अगर आपका पीसी किसी कबाड़खाने जैसा दिखता है तो घबराओ मत, हम इसे साथ मिलकर ठीक करेंगे। सबसे पहले अपने सारे पार्ट्स इकट्ठा कर लो। आपको एक मदरबोर्ड, सीपीयू, रैम, स्टोरेज, पावर सप्लाई और एक केस चाहिए होगा। सब कुछ मिल गया, बहुत बढ़िया। सबसे पहले मदरबोर्ड लो, आराम से सीपीयू को उसके सॉकेट में लगाओ और उसे ठीक से फिट कर दो। फिर रैम स्टिक्स को मेमोरी स्लॉट्स में तब तक डालो जब तक क्लिक की आवाज न आए। अब अपनी स्टोरेज डिवाइस, चाहे वो एसएसडी हो या एचडीडी, उसे लगा दो। मदरबोर्ड को केस के अंदर रखो और उसे स्क्रू से कस दो। पावर सप्लाई और बाकी सारे जरूरी केबल्स कनेक्ट कर दो। चिंता मत करो, केबल्स पर नाम लिखे होते हैं। आखिर में दोबारा चेक कर लो कि सब कुछ ठीक से जुड़ा है या नहीं। केस को बंद कर दो, मॉनिटर और बाकी चीजें लगा दो और पावर बटन दबा दो। डीआईवाई पीसी बनाने की दुनिया में आपका स्वागत है। आपने कर दिखाया। और भी आसान टेक गाइड्स के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। हैप्पी बिल्डिंग।